कावासाकी निंजा H2R ऐसा सुपर चार्ज बाइक है जो सिर्फ रेस ट्रैक के लिए बनाया गया है। इसकी 998 सीसी सुपर चार्ज इंजन से निकलती है 310 हॉर्स पावर, जो इसे दुनिया की सबसे ताकतवर बाइकों में से एक बनाती है। इसकी कार्बन फाइबर विंग्स इसे स्टेबल रखती है और इसका सुपर चार्ज साउंड किसी जेट इंजन जैसी सुनाई देती है। सही परिस्थितियों में ये बाइक 400 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार छू सकती है। निंजा H2R सिर्फ एक बाइक नहीं बल्कि स्पीड और टेक्नोलॉजी का एक चमत्कार है। तो दोस्तों, अगर आप भी निंजा H2R से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट में निंजा H2R लिखना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।